ये तो व्यूअर्स अभी हमने इसकी कटिंग स्टार्ट करनी है और साथ साथ कुछ करेंगे हम इसके इसकी मदद से पहले इसकी फिलिंग निकालनी है इस तरह से। और इसको हमने पहले बंद कर लिया ताकि कचरा इसके अंदर ना जाए और कटिंग इस तरह से करेंगे ताकि डैमेज ना हो। ये बाथरूम करा रहा हूँ जो जाली पानी ड्रेन होता है वो उनके ऊपर क्या है जो कवर है वो मैंने किसने तोड़े कैसे तो टूटे मुझे समझ नहीं आती कि सारे टूटे हुए ना। तो वो चूहे इतने आम शुरू करके घर में चूहे छूहे थे वो आज अभी मुकाब रहे ये तो ये वाली जालियाँ जो है ना। हाँ ये तो ये वाली जालियाँ ना ये लगा रहा हूँ। इसको रख के हम देखते हैं ये शायद करेक्ट है टायर वगैरह की हमें कटिंग भी करनी पड़ेगी। तो इसको पहले वाइट सीमेंट से फिलिंग दी है ठीक तरीके से ली है किसी जगह आवाज़ नहीं आएगी। थोड़ा इस्तेमाल करें जो अच्छी सी बैटरी मिली है वो उसके बाद काम शुरू कर आज स्कूल में अपना तारीख को हो गए ये सारी कटिंग करके निकालनी पड़ती है अगर दूसरे तरीके से जो है ये निकलेगी नहीं। इसको कटिंग कर रहे हैं ठीक है नीचे
इसको हम इन्वर्ट करते हैं, इसको चेक करते हैं। तो अभी हो गया। ये बैठ चुकी है जाली देखने के तरीके से, और फिर हम यहाँ से सफाई करेंगे, और सफाई करने के बाद हम इसको लगाते हैं। बात तो ठीक कर रहे हैं, लेकिन बताइए मेरी बहुत बड़ी जा रही है। इसको हम निकाल देंगे। बाल में नहीं कर रहे हैं, बाल जरा तो लास्ट में छोटे पैर ना, तो ठीक है अभी भी सही है। ये आप तो यहाँ तक थोड़ी ले गई है। ये तो सबसे पहले हमें यहाँ पे जूड़ा लगाना है, ठीक है, सीमेंट का। इस जगह पे पहले इसको हमने पानी डाला, पानी डाल के हमने जूड़ा डालना है, ताकि जो सीमेंट हमने लगाना है ग्रेड अच्छी हो सके। कपड़ा मिक्सर में डाल ताकि कचरा वगैरह अंदर ना जाए।
अच्छा, ये सुबह तक ये वर्किंग पोजीशन में आ जाएंगे ना? हाँ जी। कल शाम तक करें तो बहुत ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि थोड़ी ठंड हो चलो, गई। कोई इशू नहीं, कल शाम तक कर लेंगे। वो बैर वाला एक छोड़ देते हैं ना, वो कल शाम को दूसरा तैयार कर देना, बैर वाला। ठीक है। तो ये कल शाम को शुरू कर देंगे। टाइल के बराबर हम मटेरियल डालेंगे। और साथ वीडियो बना रहा हूँ। अच्छा, अब हम इसके ऊपर रखेंगे। ये फिर बाद वीडियो मुझे भेज देना। आहिस्ता आहिस्ता हम इसको नीचे बैठाएंगे ताकि इस लेवल तक हमें इसको लेके जाना, आसानी से लेके जाना। तो इसको निकालेंगे हम। इस पे थोड़ा थोड़ा मटेरियल और डालेंगे और उसके बाद इसको हम डोगा लगाएंगे। डोगा लगाने के बाद इसको दोबारा हम इस पे बिठा देंगे, जिसकी वजह से ये चिपक जाएगी और उतरेगी नहीं। कोई बोतल होगी 1.5 लीटर वाली? जी जी। ये जो जगह है यहाँ से हमने ज़रा बेहतरीन करके लगाना है, कोई जगह खाली ना रह जाए। इसकी वजह ये है कि अगर यहाँ से खाली रह जाएगा तो पानी जो है वो पाइप में जाने की बजाय नीचे मट्टी में जाना शुरू हो जाएगा। हमने जो मटेरियल होता है वो बहुत ज़्यादा गीला नहीं रखना। अगर गीला रखेंगे ये तो ये नीचे गिर जाएगा, ढलक जाएगा, जिसे पंजाबी में ढलक जाना बोलते हैं। जी, तो हमने इसके ऊपर डोगा लगा दिया और अभी हम इसके ऊपर वेस्ट जाली जो है इसको हम लगाने लगे हैं। शापर को निकाल लेंगे। और साइडा से इसकी सफाई कर लेंगे।
सबसे जो इम्पोर्टेंट काम होता है ये वाला होता है, लोग ज़्यादातर गन डालते चले जाते हैं और ये इंतहाई ना मुनासिब जना एक कारीगर की तरफ से ना एक जना एटीट्यूड होता है। ये काम ये जो होल है यहाँ बना देंगे ताकि जो स्क्रू है वो आसानी से लग सके। जब भी कारीगर काम करे वो ये समझे ना मैं अपने घर में काम कर रहा हूँ, फिर काम आ जाएगी होता है सही। हम लोग समझते हैं ये इधर आ जाएगी। ये जी कंप्लीट तैयार हो चुका है, हम आपको दिखाएंगे पास से।